السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم رحمه الله في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم محترم حاضرین بزرگو دوستو پردہ نشین اسلامی رشتے کی مائیں اور بہنیں ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی پاکیزگی اور بڑائی تمام مخلوقات کی بندگی کا اکیلا مستحق اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار وہی پروردگار عالم ہے اسی نے ہمیں آپ کو اور ساری کائنات کو تخلیق بخشی ہے اللہ رب العالمین کی بادشاہت سے دنیا کا کوئی کونا بھی الگ نہیں اللہ رب العالمین اکیلا ہے اور تنہا پوری دنیا کی نگرانی ہر آن ہر لمحہ اور ہر گھڑی فرما رہا ہے اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا اللہ رب العالمین نے اپنے پیغام کو اپنی تعلیم کو ساری انسانیت کے لیے عام فرمایا اور اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر دور میں انبیاء کرام کو دنیا کے اندر بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری فرمایا تھا آخری نبی آخری پیغام لے کر آخری قانون اور آخری شریعت لے کر اس دنیا کے اندر تشریف لائے اور اس آخری نبی نے جس طرح سے اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے آخری پیغام کو پایا تھا ہو بہو ویسا ہی بغیر کسی کمی اور بیشی کے انسانیت کے سامنے پیش کرنا دیا اور اس سے بھی آگے بڑھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کی تئیس سالہ زندگی میں رات اور دن کی گھڑیوں کے اندر اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے آخری پیغام کو عملی طور پر برت کر سارے جہان والوں کے لیے قیامت تک کے لیے بطور نمونہ چھوڑ دیا درود و سلام ہو اشرف المخلوقات میں سب سے افضل قیامت کے دن کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید محترم دوستو اور بزرگو پردہ نشین خواتین اسلام جس طرح سے ناظم جلسہ کے اعلان سے آپ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہوگا
कि हम आज की इस मजलिस में आपके सामने जिस उन्वान के तहत गुफ्तगू करेंगे या जिस उन्वान की वजाहत करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से, वो उन्वान है दावत दीन अहमियत फजीलत और ना करने की क्या वईद है। अगर इसको छोड़ता है आदमी तो मुख्तसर से इस वक्त में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें कहने से ज़्यादा और आपको सुनने से ज़्यादा हम दोनों को उसके ऊपर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। चंद बातें आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ और वो ये है कि खुतबे मसनूना के बाद कुरान करीम से हमने एक आयत आपके सामने तिलावत की है, सूरह आले इमरान की आयत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कुंतुम खैर उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास, लोगों तुम एक बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के लिए बर्पा किए गए हो, निकाले गए हो। क्यों बेहतरीन उम्मत कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने? कहा तअमुरूना बिल मारूफ, तुम भलाई का हुक्म देते हो, वतनहौना अनिल मुनकर और बुराई से लोगों को रोकते हो, मना करते हो, वतुमिनूना बिल्लाह और अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर ईमान लाते हो। इस उम्मत की खैरियत, इस उम्मत की अफजलियत वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीन चीज़ों के अंदर बयान फरमाया, भलाई के हुक्म देने के अंदर, बुराई से रोकने और मना करने से, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर ईमान लाने से। भलाई कहते किसको? हर वो काम जिसको शरीयत ने करने का हुक्म दिया हो, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम किया हो, चाहे वो चीज़ हमारे अक्ल में समझ में आती हो या ना आती हो, वो हमारे लिए भलाई है, हमारे लिए भलाई है। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम में का कोई भी शख्स भलाई अगर देखे या भलाई पाए तो वो भलाई के बारे में जानता हो कि फला काम दुरुस्त है, सही है, दलायल की रोशनी में, तो उसको चाहिए कि वो उस काम को लोगों तक पहुंचाए, बता दे, अपने तक न रखे। इसलिए इसलिए कि इल्म दीन ये लोगों के सीने से उठाया नहीं जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों के सीनों से इल्म दीन को ख़त्म नहीं करेगा। इल्म दीन ख़त्म होगा उलमा के उठ जाने से, और जब उलमा उठ जाएंगे, दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, तो फिर खैर का बताने वाला, भलाई का बताने वाला, अच्छाई का पैगाम देने वाला दुनिया के अंदर कोई बाकी नहीं रहेगा। नतीजा ये होगा कि जब भलाई की बातें न की जाएंगी, लोगों को मारूफ का हुक्म नहीं दिया जाएगा और मुनकर और बुराई से उनको न रोका जाएगा, तो फिर वो जगह जहालत ले लेगी, लोग अच्छाई को बुराई समझेंगे, बुराई को अच्छाई समझेंगे, और नतीजा ये होगा कि हलाक होंगे, बर्बाद। इसी तरीके से मुनकर कहते हैं हर उस काम को जिसके करने से शरीयत ने मना किया, रोका, जिसके करने से शरीयत ने रोका हो, मना किया हो, और अकल सलीम जिस शख्स के अंदर हो वो उस काम को बुरा समझती है, यानी कोई भी अकलमंद आदमी उस काम को करना मुनासिब अपने लिए तसव्वुर न करता हो, तो मुनकर। हमारे और आपके सामने अगर दलील की रोशनी में किसी चीज़ का ये साबित हो गया कि ये चीज़ मुनकर है, ये चीज़ बुरी है, तो हमको और आपको चाहिए कि हम लोगों को उससे मना करें, लोगों को उससे रोकें। यहाँ पे एक कैद हमने लगाया है और कीजिएगा, दलील की रोशनी में, यानी अपने मर्जी से हम किसी चीज़ को अच्छा नहीं कर सकते, या अपनी मर्जी से हम किसी चीज़ को बुरा साबित नहीं कर सकते,
अच्छा और बुरा इसको मुतय्यन करने वाला शरीयत हो, और ये पैमाना दलील के बुनियाद के ऊपर तय किया जाएगा। शरीयत जिसको भला कहेगी वो भला होगा, और जिस काम को शरीयत बुरा कहेगी वो काम बुरा होगा, चाहे हमारे निगाह में वो कितना अच्छा और कितना दुरुस्त और कितना बेहतर ही क्यों ना मालूम होता हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस उम्मत की खैरियत, इस उम्मत की अफजलियत, भलाई का हुक्म देने और बुराई से रोकने और मना करने के अंदर रखा है। और तीसरी चीज़ बयान फरमाया, वो तुम मिलूना बिल्ला, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी चीज़ को एक मुकम्मल सूरत के अंदर बयान किया है। एक सूरत के अंदर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस सूरत के अलावा कुछ और नहीं नाजिल करता, कुरान मजीद के अंदर सिर्फ यही एक सूरत अगर उतरती तो इंसान के फलाह और बहबूद के लिए काफ़ी थी। मतलब ये हुआ कि इस सूरत के अंदर इतना इल्म है, तीन आयतों की सूरत है उसके अंदर इस कदर इल्म है तो पूरे के पूरे कुरान मजीद का क्या आलम होगा। अगर कोई आदमी पढ़ ले पूरे तौर पे और कुरान मजीद की आयतों को समझ जाए, उसकी तफसीर को जान जाए और उसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करे तो उसकी ज़िंदगी के अंदर किस तरह से खुशहाली और किस तरह से उसकी ज़िंदगी के अंदर हरियाली आएगी इसका अंदाज़ा वो लगा नहीं सकता। कोई आदमी इसका अंदाज़ा लगा नहीं सकता। गौर कीजिए, वो सूरह है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر زمانے کی قسم سارے کے سارے انسان خسارے کے اندر ہیں گھاٹے کے اندر ہیں إلا الذين آمنوا یہ استثناء ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے وعملوا الصالحات और अमल सालेह किया ईमान लाए अमल सालेह किया व तवासव बिलहक हक बात की वसीयत करते रहे यही है अमर बिल मारूफ और इस रास्ते में जो मुसीबत आई जो परेशानी आई जो दुख और तकलीफ आई व तवासव बिसब्र सब्र करते रहे क्योंकि ये वो रास्ता है ये वो पुरखतर रास्ता है कि जिसमें कोई शख्स अगर कदम रखेगा अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर में तो ये कोई फूलों की सेब इसको नहीं मिलेगी इस रास्ते में। ये रास्ता नहायत कांटों से भरा हुआ है और नहायत पुरखतर है। अब देख लीजिए एक बात आपको बताता हूँ, इस पॉइंट को नोट कीजिएगा, दुनिया को किसी जमाने में किसी नेक आदमी से कोई खतरा नहीं रहा। अगर हम अकेले नेक हैं तो मेरी जात से कभी दुनिया को खतरा नहीं होगा, ये जान लीजिए। सालेह आदमी से कभी दुनिया को खतरा नहीं होगा, लेकिन जिस दिन वो मुसलह बन जाएगा, इस्लाह करने वाला बन जाएगा, टोकने वाला बन जाएगा, लोगों की गलतियों की तरफ रहनुमाई करने वाला बन जाएगा, पूरी दुनिया उसको अपने वजूद के लिए खतरा समझे। उसकी एक मिसाल देता हूं आपको, 40 साल की जिंदगी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों में गुजारी थी। कभी भी आपने बुतों की इबादत नहीं की, मक्का वालों ने कभी मारा आपको? क्या आप बुत की इबादत क्यों नहीं करते हैं? नहीं मारा। कभी भी आपको बुरा भला नहीं कहा, काम नहीं करता है नहीं करने दो। कभी जिंदगी में आपने शराब नहीं पी, मक्का वालों ने आपको कुछ बुरा भला नहीं कहा। कभी जिंदगी में आपने किसी बेहयाई के कामों में मक्का वालों का साथ नहीं दिया। 40 साल तक जब तक आप नबी नहीं बनाए गए थे मक्का वालों को कोई खतरा नहीं था। समझ रहे हैं आपको? जब तक इंसान साले है उससे समाज सोसाइटी और माशरे को कोई खतरा नहीं है, लेकिन जिस दिन वो मुसलह बनता है, जिस दिन वो कौम के सुधारने का बेड़ा अपने कांधे के ऊपर उठाता है, जिस दिन वो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के झंडे को लेकर के मैदान में उतरता है, कौम का पहले शख्स से लेकर के आखिरी शख्स तक उसका दुश्मन हो जाता है। क्या कसूर था जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? आप गौर कीजिए, एक शख्स 40 साल की उम्र कोई कम उम्र नहीं होती है,
आजकल तो आदमी 40 साल जी ले तो समझिए कि पूरी जिंदगी जी चुका वो। 40 साल तक जिसको लोग, जिसकी इज्जत की, जिसकी इज्जत की लोग गवाही दिया करते थे, जिसकी मिसाल बयान करते थे, 40 साल की उम्र का एक शख्स सफा की पहाड़ी के ऊपर खड़ा होता है और कहता है अय्युहन नास, ए लोगो, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, तुफ्लिहु, कामयाब हो जाओगे, तमलिकुल अरब वल अजम, बुतों की इबादत को छोड़ दो, ये जो चोरी करते हो इसको तर्क कर दो, ये जो नाइंसाफियां करते हो, ये जो लड़ाइयां करते हो, ये जो आपस में रिश्तेदारियों को तोड़ते हो और खत्म करते हो, इनको छोड़ दो। क्या कहा मक्का वालों ने? कहा कि ये पागल है, सबसे ज्यादा अकलमंद आदमी को मक्का वालों ने पागल घोषित कर दिया, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने अम्र बिल मारूफ किया था, नहीं अनिल मुनकर की थी, तौहीद की दावत दी थी और बुराइयों से रोका था, बुराइयों से मना किया था। ये कोई वो रास्ता नहीं है कि जिसके ऊपर आप चलिएगा तो आपको फूलों से बिछा हुआ सेज मिलेगा, बल्कि यहाँ कदम कदम के ऊपर आपको कांटे मिलेंगे, कदम कदम के ऊपर आपको कांटे मिलेंगे। आप अंबिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी उठा करके देख रहे हैं, कौन नबी ऐसा रूए जमीन के ऊपर आया जिसके साथ उसके कौम वालों ने उसको छोड़ा हो? हजरत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक एक मुद्दत मदीन तक कौम वालों को दावत देते रहे। कौम वालों ने क्या कहा कि ये पागल है, कहा माल चाहता है, कहा या कौम ला सलकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे कोई माल नहीं तलब करता हूँ, तुम क्या सोचते हो कि मैं तुमको भलाई का हुक्म देता हूँ, बुराई से रोकता हूँ तो तुम मुझको सरदार बना लो, तुम मुझको हाकिम बना लो, तुम मुझको माल और दौलत से नवाज दो, नहीं, इन अजरिया इल्ला अल्लज़ी फ़तरनी, मेरा अजर तो वो मुझको देगा जिसने मुझको पैदा किया है, तुम क्या अजर दोगे? लेकिन जिस चीज की तरफ मैं तुमको बुला रहा हूं, अगर ये चीज तुम कबूल कर लेते हो, इस चीज को मान लेते हो, इस चीज के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हो, तो तुम्हारी दुनिया की जिंदगी भी बेहतर हो जाएगी, तुम्हारी आखिरत की जिंदगी भी बेहतर हो जाएगी। कौम ने नहीं माना, मजाक उड़ाया, आपके साथ ठट्ठा किया गया, नतीजा क्या हुआ कि वो हलाक। इसीलिए मेरे भाइयों, लुकमान ने जब अपने बेटे को वसीयत की थी तो कहा था, देखिए अल्फाज के ऊपर गौर कीजिए, कहा था या बुनैया अकीमिस सलाह, ए मेरे बेटे नमाज कायम करना, वअमुर बिल मारूफ, भलाई का हुक्म देना, वनहा अनिल मुनकर, बुराई से रोकना, वस्बिर अला मा असाबक, और इस रास्ते में तुमको जो तकलीफ पहुंचे उसके ऊपर सब्र करना, इन ذلك من عزم الامور, क्योंकि ये भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, ये बहुत जिगर और कलेजी का काम है, बहुत बड़ा दिल गुर्दा रखना पड़ेगा आदमी को। छोटे दिल वाले लोग इस रास्ते में रह नहीं सकते, इस रास्ते में ठहर नहीं सकते, मुखालफतों का को जो ऑब्जर्व नहीं कर सकते, अपने अंदर जो समो नहीं सकते, हर आदमी के कमेंट को बर्दाश्त करने का जज्बा जिसके दिल के अंदर नहीं होगा, वो इस रास्ते में एक दिन भी नहीं टिकेगा, पागल हो जाएगा। कौम की उंगलियां इस तरह से उसके जानिब उठेंगी कि वो आदमी अपनी निगाहें नीची कर लेगा और खुद से वो अपने आप को किसी एक तन्हाई के सपुर्द कर देगा। लेकिन मेरे भाइयों, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, इसकी फजीलत देखिए कि जितने अंबिया इस जमीन में तशरीफ लाए, तमाम अंबिया का जो मिशन था, जिस काम को लेकर के वो उतरे थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो जिम्मेदारी उनको दी थी, ये जिम्मेदारी यही अम्र बिल मारूफ थी, नहीं अनिल मुनकर। यानी जो शख्स अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करने वाला है, वो अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत को जिंदा करने वाला है, अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत के ऊपर कायम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको कभी जाया और बर्बाद
नहीं करेगा, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर यानी दावत दीन का फरीजा अंजाम देना। इस सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो हजरत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हमने आपके सामने पढ़ी है, सही मुस्लिम की रिवायत है। हजरत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन रहा मिनकुम मुनकरन, तुम में का जो भी कोई शख्स मुनकर देखे यानी बुराई देखे, हदीस की तशरीह समझिए, का बुराई अगर हम आंख से देखेंगे तभी मना करेंगे और कान से सुनेंगे तो, या कहीं लिखा हुआ देखेंगे तो, ये सारी चीजें उसके अंदर दाखिल है। यानी अगर कहीं आपको खत लिख करके बताया गया कि फला जगह बुराई हो रही है तो ये देखना हुआ, इसी तरीके से कहीं आपने सुना कि ये बुराई हो रही है तो ये देखना हुआ। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तुम में का जो भी कोई शख्स किसी बुराई को देखे, मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही, उसको चाहिए कि उसको अपने हाथ से बदल दे। ये काम कौन करेगा? लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने का इख्तियार सबको नहीं है। यानी बुराई को आप देख रहे हैं, आप जाकर के हाथों हाथ उसका रोकते हैं, पकड़ते हैं और आपसे झगड़ा होता है, लड़ाई होती है और आपको नुकसान उठाना पड़ता है, तो ये काम करने से शरीयत ने मना किया। कोई औरत बेपर्दा जा रही है मिसाल के तौर पे समाज में, और आप गए और आपने उस औरत को एक चाटा रसीद कर दिया, एक झापड़ मार दिया, तो ये क्या ये जायज है? दुरुस्त है? अब आप कहिएगा अल्लाह के रसूल ने आपको हुक्म दिया, मन रहा इनको मुनकरन फलयुगय्यिर हो बियदिही, फलयुगय्यिर हो बियदिही, ये किसके लिए? ये हाकिमों के लिए, उलिल अमर के लिए, गार्जियनों के लिए। हाँ, अगर आप गार्जियन हैं, आप घर के गार्जियन हैं, वो आपकी बेटी है या आपकी बहन है, तो आप जरूर उसके ऊपर सख्ती कर सकते हैं, उसको मना कर सकते हैं कि इस्लामी लिबास इस तरह नहीं है, जो शरीयत के अंदर जायज लिबास है पर्दे के साथ वो करके तुम अपने घर से बाहर निकलो। लेकिन हर किसी को आप मना नहीं कर सकते। इसी तरीके से कहा, तुम में का जो भी कोई शख्स किसी बुराई को देखे, फलयुगय्यिर हो बियदिही, उसको अपने हाथ से बदल दो। फइन लम यस्तते, अगर हाथ से बदलने की ताकत नहीं है, नहीं बदल सकते, तो क्या करेगा? फबिलिसान ही, जबान से उसको बदलने की कोशिश करें, कहे कि ये जो काम कर रहे हो ये काम बुरा है। वह इल्लम यस्तजअ, और अगर जबान से बदलने का भी यारा नहीं है, इतनी ताकत भी नहीं है कि हम कोई बात जबान से कह करके उसको मना करें, तो फबिकल्बिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दिल से उसको बुरा जानो। वज़ालिका अज़हफुल ईमान, ये ईमान का सबसे आखिरी दर्जा है, सबसे आखिरी दर्जा है। और हाफिज इब्न कथीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि एक दूसरी रिवायत में जिस पर कहा गया, लैस मिन वराई ज़ालिका, यानी अगर कोई आदमी बुराई देख रहा है और बुराई को देख करके उसको बुरा समझने की सलाहियत अपने दिल के अंदर नहीं पाता है, तो नहीं समय वरा इदालिका मिथकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन मिन ईमान, उस आदमी को समझना चाहिए कि उसके दिल में बुराई के दाने के बराबर भी ईमान अब बाकी नहीं बचा, वो आदमी मोमिन ही नहीं। इसको एक और हदीस से समझिए, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क अलैह रिवायत है, एक सहाबी आए अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं अपने दिल में कुछ बातें पाता हूँ, कुछ ख्यालात आते हैं मेरे दिल के अंदर, जिनको मैं अपनी जबान के ऊपर लाना मुनासिब नहीं समझता हूँ। यानी दिल में ऐसे ख्यालात पैदा होते हैं कि जिनको जबान से इजहार करना, जाहिर करना मैं मुनासिब नहीं समझता। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ाका सरीउल ईमान,
ये तुम्हारे दिल के अंदर खुले हुए ईमान की निशानी। समझे हदीस को? आदमी सहाबी आकर के ये कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल, दिल में ऐसी बात पाता हूं, ख्यालात इस तरह से मेरे दिल के अंदर आते हैं कि उसको मैं ज़बान से बोल तक नहीं सकता, इतने बुरे ख्यालात होते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि ये तुम्हारे ईमानदार होने की निशानी है। कैसे कैसे ईमानदार होने की निशानी? यानी तुम्हारे दिल में अभी ईमान बाकी है, क्योंकि तुम जो सोच रहे हो उसको ज़बान से बोल नहीं सकते। यानी दिल के अंदर ईमान की कैपेसिटी अभी मौजूद है कि वो बुराई को बुरा समझ रहा है, तब तो तुम ज़बान से नहीं बोल सकते हो। लेकिन एक आदमी है मेरे भाई जो बुराई को देख रहा, लेकिन वो कह रहा है कि हम तो नहीं कर रहे हैं ना, फलाने कर रहा है, तो उसके करने से हमको क्या होता है? ये वो घर वाले लोग कर रहे हैं, उस खानदान के लोग कर रहे हैं, उस मुआशरे और उस समाज के लोग कर रहे हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सोचने वालों के लिए एक मिसाल बयान की है। इस मिसाल को समझिए, बड़ी अजीम मिसाल है। दावत दीन के लिए इससे बेहतरीन मिसाल आपको और कहीं भी नहीं मिलेगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को उन्होंने सवाल किया था कि अल्लाह के रसूल, जब अल्लाह का अजाब आता है किसी कौम के ऊपर, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अजाब को नाजिल करता है, तो उसमें नेक लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं, तो अजाब सिर्फ बुरे लोगों के ऊपर क्यों नहीं आता? बुरों के साथ साथ नेक लोग भी उस अजाब का शिकार होते हैं और उनको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अजाब से दोचार करते हैं। यानी अगर मुआशरे और समाज में बुराई करने वाले मौजूद हैं और अच्छाई करने वाले मौजूद हैं, और अच्छाई करने वाले लोग अगर बुराई करने वाले को रोकते नहीं हैं, मना नहीं करते हैं, तो जब अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजाब आएगा तो ये दोनों के दोनों उसमें शामिल होंगे। ऐसा नहीं होगा कि ये घर नमाजियों का है तो इसके ऊपर बिजली नहीं गिरेगी और उसके बगल में कोई बेनमाजी का घर है तो उसी में बिजली गिरेगी। अजाब जब आएगा तो सारे लोगों के ऊपर आम तौर पे आएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल बयान की, गौर से सुनिए। कहा कि इसकी मिसाल बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि कश्ती समंदर में उसको डाला गया, दो मंजिला कश्ती है, उसके ऊपर कुरान अंदाजी करके कुछ लोग ऊपर सवार हुए और कुछ लोग उसके नीचे के मंजिल पे सवार हुए, कुछ लोग फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, कुछ लोग ग्राउंड फ्लोर के ऊपर सवार हुए। सवार होने के बाद सफर कर रहे हैं। नीचे वालों को जब पानी की जरूरत पड़ती है तो ये लोग पानी लेने के लिए फर्स्ट फ्लोर में आते हैं और समंदर से पानी निकाल कर लेकर जाते हैं। अगर नीचे वाले ये सोचे कि हम ऊपर क्यों जाएं पानी लाने, समंदर या कश्ती में यही सुराख करके अगर पानी निकाल लें तो क्या ही अच्छा होगा? और नीचे वाले अगर कश्ती में सुराख करते हैं और ऊपर वाले उनको सुराख करने से न रोके तो कौन डूबेगा? बोलिए, सिर्फ नीचे वाले डूबेंगे? ये मिसाल किसने दी है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी का अगर ऊपर के लोग नीचे वालों का हाथ नहीं पकड़ते हैं, बुराई करने वालों का, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन नीचे वालों के साथ साथ ऊपर वालों को, पूरी कश्ती डूबेगी, और जब कश्ती डूबेगी तो उसमें सुराख करने वाला भी डूबेगा और सुराख करते हुए देखने वाला भी डूबेगा, और सुराख करते हुए जो न देख रहा था, ऊपर था, जिसने अपनी आंख बंद कर ली थी बुराई देख करके, वो भी डूबेगा, सब के सब डूबेगा। यही मिसाल समाज, सोसाइटी और मुआशरे की है। बुराई देख करके अगर आदमी नहीं रोकता, मना नहीं करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का जब अजाब आएगा तो सारे लोगों को आम आएगा, सब के सब डूबेंगे। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ बुराई करने वाला उसमें डूबे। देखिए,
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको एक मिसाल से बयान किया। अस्हाबे सब्त जानते हैं, अस्हाबे सब्त सनीचर के दिन वाले लोग, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये यहूद के कौम से इनको मछली पकड़ने से मना किया। ये शिकार करते थे, एक कौम थी जो समंदर के किनारे आबाद थी, शिकार करती थी मछलियों का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सनीचर के दिन को इनके लिए मुहतरम किया कि उस दिन तुम शिकार मत करना। लेकिन अल्लाह ताला आजमाता है अपने बंदों को, सनीचर के दिन जिस दिन शिकार करना मना था उस दिन मछलियां समंदर के किनारे आकर के अपना चेहरा निकाल निकाल करके इनको दिखाती, ललचाती। तो ये लोग क्या करते थे, नदी में या समंदर में नाला बना देते थे सनीचर के दिन, वो मछलियां आकर के इधर फंस जाती थी, फिर नाले को बंद कर देते और इतवार के दिन पकड़ करके मछलियां ले जाते थे, कहते थे हमने शिकार तो इतवार को किया है, ये कहते थे। इस कौम में कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने इनको रोका, मना किया, और कुछ लोग ऐसे थे जो मछलियों का शिकार तो नहीं करते थे लेकिन उन्होंने इनको रोका नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कौम के इन तीनों गिरोहों का तस्करा किया और नतीजे के तौर पे कहा कि हमने उन लोगों को सुअर और बंदर बना दिया जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी किया करती थी जो कौम, और जो लोग इनको बुराई से रोकने वाले थे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको निजात दे दी। लेकिन जो सुन करके चुपचाप था, देख करके चुपचाप था, मना नहीं करता था, उसका क्या हुआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका तस्करा कुरान मजीद के अंदर नहीं किया। और हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको निजात दे दी हो लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर उनके अंजाम का तस्करा नहीं फरमाया। चुनांचे मेरे भाइयों, कोई भी शख्स समाज के अंदर बुराई हो, कोई भी बुराई हो, छोटी हो के बड़ी हो, उसको इंसान को चाहिए कि वो उस बुराई को रोके, उस बुराई से लोगों को मना करे और भलाई की दावत दे, अच्छाई की दावत दे, खैर की दावत दे और बुराई से लोगों को रुकने की या रोक बुराई से लोगों को रोकने की कोशिश करे। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मिशन को लेकर के इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। आपका काम यही था कि आप लोगों को भलाई का हुक्म देते थे और बुराइयों से लोगों को रोकते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल, अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कुल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहिए हाज़िही सबीली, ये है मेरा रास्ता, अदउ इलल्लाह, मैं इस रास्ते के ऊपर चल करके तुमको अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, इस रास्ते के ऊपर आना, मैं खुद व मन तबानी बुला ली सबेरी अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन, इनकी बुनियाद पर, बसीरत की बुनियाद पर हम तुमको इस रास्ते की तरफ दावत दे रहे हैं। यहाँ बसीरत का तस्करा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया। एक बात यहाँ रुकने की है वो ये है कि दावत दीन का जो मैदान होगा और जो इस मैदान में उतरने वाला शख्स होगा उसको इल्म के बुनियाद के ऊपर उतरना होगा, जन के बुनियाद पर, अपने गुमान के बुनियाद पर दावत का काम हम नहीं कर सकते, दावत का काम अंजाम नहीं दे सकते। जब तक आपको किसी भी चीज़ की बुराई का या उसका बुरा होना या किसी भी चीज़ का अच्छा होना दलील की रोशनी में आपको पता ना चले तब तक आप उसको रोक नहीं सकते या तब तक उस काम के करने का आप हुक्म नहीं दे सकते। इस सिलसिले में बड़ी वईद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के जानिब से ऐसी बात मंसूख करना जिसका इल्म आपको नहीं है, ये कबीरा गुनाहों में से अव्वलीन दर्जे के गुनाहों में से गुनाह है। अल-क़ौल अलल्लाह बग़ैर इल्म, बग़ैर इल्म के अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर कोई बात लगाना, ये कह देना कि ये चीज़ अच्छी है और ये चीज़
बुरी हो। जब तक दलील न जाने, जब तक इल्म न हो, तब तक ये काम नहीं कर सकते। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर दावत के उसलूब को बयान किया, दावत किस तरह से देनी है लोगों को। कहा उदऊ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइदा हसना, लोगों को हिकमत के साथ बुलाओ दावत की तरफ। और हिकमत क्या है मेरे भाइयों, यानी जिसको जिस तरह से दावत दी जाएगी, जिस दर्जे का जो शख्स होगा उसको उसी दर्जे के हिसाब से दावत दी जाएगी। उसकी एक मिसाल मैं देता हूँ, अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इनके ज़माने में तातारी फौजों ने हमला किया। तातारी फौज के लोग, फौज के अफराद, ये दिन भर शराब के नशे में मस्त होते थे। इमाम इब्न तैमिया के शागिर्दों ने कहा कि चलिए चल करके इन तातारी फौजों को नसीहत करते हैं कि ये लोग शराब क्यों पीते हैं। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि नहीं, छोड़ दो इसको, छोड़ दो, जब तक ये शराब के नशे में हैं तब तक इनके हाथों से मुसलमानों का खून महफूज है। जैसे इनका नशा टूटेगा ये क्या करेंगे, मुसलमानों को कत्ल करेंगे। लिहाजा अगर दावत आप दे रहे हैं, यही हिकमत है, अगर आप किसी शख्स को किसी बुराई से रोक रहे हैं, लेकिन जिस बुराई से हम रोक रहे हैं अगर उसको उससे बड़ी बुराई में पड़ जाने का खतरा है तो आप उसको उसी बुराई के ऊपर रहने दीजिए। ये दावत की हिकमत है। मिसाल के तौर पे एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ इस सिलसिले में कि एक शख्स है जो फिल्म देखने का आदी है। मिसाल के तौर पर फिल्म देखता है, अगर उसको आप फिल्म देखने से रोकेंगे तो वो क्या करेगा, बिदअतियों के साथ बैठना शुरू करेगा, मुशरिकों के साथ बैठना शुरू करेगा। तो ऐसे शख्स के साथ आप क्या करेंगे, कहिए, उसको उस छोटी बुराई पर रहने दीजिए बाकी, ताकि इस यहां से निकल करके वो किसी बड़ी बुराई में वो न चली जाए। अगर आपको पुख्ता यकीन है कि अगर हम इसको बड़ा करेंगे, कोई आदमी है जो कहानी की किताब पढ़ता है, मिसाल के तौर पर अगर कहानी की किताब पढ़ने से आप उसको रोक देंगे तो वो शिर्क की किताबें पढ़ेगा, बिदअतियों की किताबें पढ़ेगा, गुमराह हो जाएगा, अपने तौहीद को खत्म कर लेगा, अपनी शरीयत को लुटा बैठेगा। तो ऐसे आदमी को उस छोटी बुराई में रहने दीजिए, ताकि वो छोटी बुराई में रह करके किसी बड़ी बुराई का इंतकाम न करे। यही चीज समझ में आई इमाम इब्ने तैमिया के इस अमल से कि उन्होंने उनको शराब पीने से नहीं रोका, क्योंकि अगर वो शराब पीना छोड़ देते तो किस में गिरफ्तार होते, मुसलमानों को कत्ल करते, मुसलमानों को मारते। चुनांचे उन्होंने कहा कि नहीं, इनको इनके नशे के अंदर धुत रहने दो, इनको यहाँ बैठे रहने दो, क्योंकि ये जब तक नशे में है तब तक मुसलमानों का खून इनसे महफूज है, ये मुसलमानों को कत्ल नहीं करेंगे। इसी तरीके से मेरे भाइयों, दावत दीन आदमी को खुश उसलूबी के साथ, अच्छाई के साथ, कभी भी सख्ती इख्तियार नहीं करे। हाँ, जहाँ सख्ती इख्तियार करने की ज़रूरत पड़े वहाँ अपनी सख्ती इख्तियार करें, लेकिन हर मकाम के ऊपर सख्ती इख्तियार करना ये मुनासिब नहीं। और सबसे बड़ी बात कि जिस चीज़ की हम दावत दे रहे हैं उसका हम खुद अमली सबूत अपने ज़िंदगी के अंदर पेश करें, वरना इस सिलसिले में वही देखिए अल्लाह के नबी हज़रत उसामा इब्न ज़ैद की रिवायत है तिर्मिज़ी की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इमाम तिर्मिज़ी ने, इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को नकल किया है। कहते हैं कि एक शख्स क़यामत के दिन आएगा जिसकी पेट की हथेलियाँ निकली हुई हों और वो अपनी आँख को जहन्नम की आग में घसीट रहा होगा, घसीट करके लेकर जा रहा होगा अपनी आँख को जहन्नम की आग।
और इस कदर रो रहा होगा, इस कदर बिलख रहा होगा, चिल्ला रहा होगा कि सारे जहन्नमी अपनी तकलीफ भूल करके उसके पास आकर के इकट्ठा हो जाएंगे, जमा हो जाएंगे। पूछेंगे कि तुम तो वही थे जो दुनिया में हमको भलाई का हुक्म देते थे, बुराई से रोकते थे, आज इस कदर सख्त अजाब के अंदर तुम क्यों मुबतला हो? तो वो शख्स कहेगा कि भाई मैं तुमको भलाई का हुक्म तो ज़रूर देता था, लेकिन मैं वो भलाई का काम करता नहीं था। तुमको बुराई से रुकने का हुक्म तो देता था, लेकिन वो बुराई में खुद किया करता था, जिसके वजह से मेरा ये अंजाम हो। चुनांचे इंसान को चाहिए कि वो जिस चीज़ की दावत दे रहा है उसकी वो खुद अमली तस्वीर बने। एक शख्स है जो लोगों को हराम माल खाने से रोक रहा है मिसाल के तौर पे, और वो खुद रिश्वत ले रहा है, वो खुद सूदी कारोबार के अंदर है, तो उसके दावत के अंदर, उसकी तबलीग के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन बरकत भी अता नहीं करेगा। अब गौर कीजिएगा, इंसान अपने अखलाक से, अपने किरदार से, अपने चाल चलन से, अपने तौर और तरीके से जिस कदर दावत दीन पेश करता है वो अपने गुफ्तार से नहीं पेश कर सकता, जबान की गुफ्तगू से पेश नहीं कर सकता। उसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूँ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अदबुल मुफरद के अंदर एक वाकया नकल किया है, अजीम वाकया है, गौर से सुनिए इस वाकये को। कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सन 6 हिजरी में जब खैबर फतह हो गया, सन 6 हिजरी में, तो खैबर के यहूदियों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा कि ये ज़मीन आप हमारे पास रहने दें, इससे जो भी अनाज निकलेगा, जो भी गल्ला निकलेगा, हम आधा हिस्सा मदीना भेज देंगे। मदीना के लोग खेती बाड़ी करना नहीं जानते थे, गेहूं उगाना, खेती बाड़ी करना ये लोग नहीं जानते थे, ये खैबर वाले जानते थे। तो इन लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश की कि आप ये ज़मीन हमारे पास रहने दें, जो भी गल्ला उगेगा उसका आधा हिस्सा हम मदीना भेज देंगे। लेकिन ये यहूदी धोखेबाज कौम है, गबन कर दी। एक साल दो साल तक इन्होंने भेजा, उसके बाद क्या किया, कह देते थे कि नहीं अनाज नहीं हुआ, खेती खराब हो गई, फसल में कीड़े लग गए, ये क्या करते, ये लोग बहाना कर देते। सहाबी मशहूर हजरत अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौजूद थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको खैबर भेजा। इनके पास एक इल्म था, उसको कहते हैं खिर्स का इल्म, यानी आजकल भी होंगे लोग किसान माहिर होते हैं, खेत के किनारे खड़े होकर के बता देंगे कि इस खेत से कितना अनाज निकलेगा। कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं, अभी कुर्बानी के दिनों में लोग जानवर खरीद रहे हैं, जानवर देखकर बता देगा आदमी कि इसमें इतना गोश्त आएगा, और जब उसको तौलिएगा तो हो सकता है एक आध किलो का फर्क हो जाए, लेकिन जितना वो बताएगा उसी के आसपास हो, यह अंदाज़ा लगाने का इल्म होता है उनके पास। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा इस इल्म में माहिर थे। तो जब खेती पकने के लायक हो जाती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको भेजा कि तुम खैबर जाओ, और जाने के बाद ये खेती देखते और कह देते तुमको इतना गल्ला देना, तुमको इतना गल्ला देना, अंदाज़ा लगा के बता करके चले आए। एक मरतबा ये अपना वाकया नकल करते हैं कि मैं पहुंचा, रात का वक्त था, जहाँ ये ठहरते थे वहाँ गए और रात के वक्त में अपने घर में क़याम किया। आधी रात को दरवाजे पर दस्तक दी, किसी ने दस्तक दी, कहा कौन है, कहा हम खैबर के यहूदी हैं, आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। कहा कि इस वक्त क्यों, सुबह तो मैं आऊँगा तुम्हारे खेत में, तुम्हारे खलियान में, वहाँ मुलाकात कर लेना। कहा नहीं नहीं हम इस वक्त चाहते हैं अभी मिलना आपसे। गौर कीजिए, दरवाज़ा इन्होंने खोला, वो यहूदी आ गए, आकर के बैठे। कहा क्या बात, बैठ करके उन लोगों ने अशरफियों से भरी हुई दो थैली
حضرت عبداللہ ابن رواحہ کے قریب گئے، کہا یہ لیجیے، کہا یہ کیا ہے؟ کہا کل صبح جب ہماری کھیتی پر آپ جائیے گا تو آپ ہمارا غلہ کم کر کے لکھوائیے، کم لکھوائیے، غور کیجیے، رات کی تاریکی ہے، کوئی نہیں جان رہا، کوئی نہیں دیکھ رہا، ہم اور آپ ہوتے تو کیا کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، بتائیے۔ حافظ ابن حجر نے لکھا کہ یہ وہ وقت ہوتا ہے، رات کا وقت جہاں سب دکانیں بند ہوتی ہیں، کچھ نہیں ملتا، آدھی رات کو اب نکل جائیں بازار میں، لیکن ایک دکان کھلا ہوتا ہے جہاں مومن اپنے ایمان کو بیچتا ہے۔ آج کل کے زمانے میں جتنے دو نمبر کے کام ہوتے ہیں، بے ایمانی کے کام، وہ سب آدھی رات کو انجام پاتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے اشرفیوں کو ان کے طرف ڈالا اور جو اسٹیٹمنٹ دیا انہوں نے، اگر اس کی قیمت آج کے زمانے میں آپ کروڑ روپے کی لگائیں گے تو وہ کم ہے۔ سنیے اسٹیٹمنٹ حضرت عبداللہ ابن رواحہ کا، ایمان اگر کسی کے دل میں مضبوط ہو تو وہ کتنا مضبوط ہوتا ہے اور اس کا کردار کتنا پاک ہوتا ہے، اس واقعے سے اس کا اندازہ آپ لگائیے۔ عبداللہ ابن رواحہ نے کہا، فواللہ قسم اللہ کی لقد جیتکم عند احب الناس الیہ، لوگوں میں تمہارے پاس جس شخص کے پاس سے آیا ہوں وہ دنیا میں میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے، مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وانتم یا یہود، اور تم اے یہودی، ابغض عندی من القردۃ والخنازیر، تم میرے نزدیک سور اور بندر سے بھی زیادہ ناپسندیدہ ہو۔ ولیکن حبی ایاہم، ان سے میری دوستی، وبغضی ایاکم، اور تم سے میری دشمنی مجھے اس بات کے اوپر آمادہ نہیں کرے گی کہ میں ان کے فائدے کے لیے اناج بڑھا کر کے لکھوں اور تمہارے فائدے کے لیے اناج گھٹا کر کے لکھوں۔ یہ سننا تھا کہ وہ دونوں یہودی کانپنے لگے، کھڑے ہوئے، کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، کردار سے دعوت دی، کہا کہ واللہ قسم اللہ کی، یہودی کا رہا، غور کیجیے، بہذا قامت السماوات والارض، تمہارے اسی عدل و انصاف کی وجہ سے آج آسمان و زمین قائم ہے، قسم اللہ کی تم جیسے بدوی و وحشی قوم کو جس نے یہ تربیت کی ہے کہ آدھی رات کو بھی سکوں کی کھنکھناہٹ سے اس کے ایمان میں کوئی کمی نہیں ہوتی، ضرور تمہاری تربیت کسی نبی نے کی، اور وہ لوگ ایمان لے آئے۔ آج ہمارا کیا معاملہ ہے، ہم لوگوں کو دعوت تو دیتے ہیں لیکن خود اس برائی کے اندر برا پیسا، ہم پردے کا حکم تو دیتے ہیں لیکن ہمارے گھر میں خود پردہ نہیں، ہم دوسرے لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کی دعوت تو دیتے ہیں لیکن خود قبروں کے سامنے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، ہم لوگوں کو بدعت سے بچنے کی دعوت تو دیتے ہیں لیکن جب ضرورت پڑتی ہے اپنے بیٹے کی برتھ ڈے منانے کی تو چپکے سے کیک خرید کر کے اپنے گھر میں لا کر کے کاٹتے ہیں۔ تو جب یہ کام ہوتا رہے گا تو میرے بھائیوں، دعوت کے اندر کبھی بھی برکت نہیں ہوگی، دعوت کے اندر کبھی بھی برکت نہیں ہوگی۔ اللہ رب العالمین اسی وقت برکت عطا فرماتا ہے جب بندہ اپنے آپ کو تبدیل کرے اور خود برائی سے بچے، اس کے بعد لوگوں کو منع کرے، اس کے بعد لوگوں کو برائیوں سے روکے۔ اللہ رب العالمین سے انہی چند باتوں کے ساتھ، وقت چونکہ ختم ہوا، اللہ رب العالمین سے دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو حسن عمل کی توفیق دے، ہماری اصلاح فرمائے، اللہ رب العالمین برائیوں سے بچنے اور برائیوں سے لوگوں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی توفیق دے، اللہ رب العالمین جب تک زندہ رکھے دین اسلام پہ زندہ رکھے
और जब उठाए ईमान पे उठाए। आमीन वाखरु दावाना अनिल हमदुल्ला रबीआलमी। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।